तो बच्चों आज हम एक खेल के माध्यम से, एक गतिविधि के माध्यम से 1 से 10 तक गिनती जो है वो सीखेंगे। हम एक कविता करेंगे जिसमें बहुत मजा आएगा। शुरू करें? चलो ठीक है, रेडी? ओके, मेरे साथ साथ है ना, बोलना भी है और एक्शन भी करना है। स्टार्ट करते हैं। एक छोटी चिड़िया